ये देखें बारिश भी आ रही है और ये काम भी हो रहा है। ज़िंदगी में पहले ये कभी सोचा था? ट्रैक्टर की आवाज़ सुन लें। बारिश में इजाफा हो रहा है मज़ीद, लगता है रोकनी पड़ेगी अब। फुल बारिश भाई, आपको क्या पता नज़र आया ना, फुल बारिश आ रही है। ये देखें तेरी अब बंद कर रहे हैं भाई, अब बस बस हो गई। हमने तो पूरी कोशिश की थी कि आज निकाल लें, लेकिन जो चाहते हैं वो हो जाता है। चलो कोई नहीं, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, तभी तो निकलेगी जी। अच्छा ये ऊपर रखने हैं। मैं तो भाई जा रहा हूँ, अगर मैं चला, मैं तो भाई जा रहा हूँ। ये लो लगा हुआ तो ये लगा लें। और वो देखें पीछे का सिस्टम, ये जो काम कर दिया। घर आ गया हूँ, सामने दाने बच्चे हुए हैं, कुछ तो लोड हो गए हैं, बाकी कुछ बच्चे हुए हैं। ओ जी काम हो गया ख़त्म। वो ट्रैक्टर भी आ गया, अब ये भी आ रहा है।
बस ट्रैक्टर के साथ ही आज का व्लॉग करते हैं एंड। जैसे ट्रैक्टर बंद हुआ है वीडियो भी एंड।